दोस्तों ये गैजेट आप देख रहे हो, ये है काइनेसिस फ्रीस्टाइल 2 स्प्लिट कीबोर्ड। अब इसकी खासियत ये है कि आपके हाथों को जो अनकंफर्टेबिलिटी या फिर पेन होती है ट्रेडिशनल कीबोर्ड को यूज़ करके, ये उस प्रॉब्लम को दूर करेगी। इसमें आप इसको अपने कंफर्टेबल डिस्टेंस पर स्प्लिट कर सकते हो और उसी हिसाब से आप इसे यूज़ कर सकते हो। आप इसमें हाइट भी एडजस्ट कर सकते हो। वाकई ये आपके परफॉर्मेंस को बढ़ाएगा। अगर आप इसका अनबॉक्सिंग चाहते हैं तो कमेंट में बताइए और ऐसे ही वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।